ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਦਰਸ਼ਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦਾ ਪਰਵ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਤਿਉਹਾਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਤਸੁਕ ਨੇ, ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੋਟਾਂ ਅਖੀਰਲੇ ਪੜਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਣਗੀਆਂ ਅਤੇ 6 ਜੂਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣਗੇ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਸੀਟ ਪਟਿਆਲਾ ਹੈ। ਪਟਿਆਲਾ ਇਸ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਜੋ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਸ਼ਾਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਸ ਸਮੇਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸੱਤਾਧਾਰੀ ਪਾਰਟੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਸਮੇਂ 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ MP ਬਣੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਗਏ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸੰਭਾਵਨਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਰੱਖੜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰੱਖੜਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 4 ਕੋਨਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੋਊਗਾ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੋਊਗੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਹੋਊਗੀ। ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਵੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨਹੀਂ ਐਲਾਨਿਆ ਹੈਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਪੈਰਾਸ਼ੂਟ ਰਾਹੀਂ ਇੱਕ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੂੰ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਾਫੀ ਉਤਸੁਕਤਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣਾ ਇਹੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਿਸ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ, ਜਿਸ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ 013 ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤੇਗੀ, ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਪਟਿਆਲਾ ਦੀ ਅਸੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਰਿਪੋਰਟ। ਪਟਿਆਲਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਜਿਹੜੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਰੁਪਾਣਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸੂਤਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਕੀਤਾ। ਰੁਪਾਣਾ ਜੀ, ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਸੀਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਆਪਾਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਪਟਿਆਲਾ 'ਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਗੱਲ ਪਟਿਆਲਾ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਆ, ਕੁਝ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਆਰੰਭ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਕੁਝ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਪਟਿਆਲਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, 4 ਜੂਨ ਨੂੰ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਚੋਣਾਂ 'ਚ ਦੇਰੀ ਪਈ ਹੈ ਹਾਲੇ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦਰਸ਼ਕ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ 2 ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ, ਜੇਕਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਟਕਸਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਨੇ, ਟਕਸਾਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਹੀ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇੜਲੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ
कि वह अपने आप में लोक सभा प्रजेंट कर रहे हो। सो जेकर गल करिए पटियाला कांग्रेस पार्टी वालों चार उम्मीदवार ने अपनी पार्टी के कुल उम्मीदवार वजों उन्होंने अपने आप में जोड़ा रख्या, जिदे सब तो पहला गल करिए कि सीनियर कांग्रसी आगू जोड़े हलका सनौर तो विधायक रहे हैं सबका मंत्री ने लाल सिंह, उन्होंने पार्टी को अपनी अप्लाई किया। उस तो बाद गल करिए हलका जोड़ा विधानसभा हलका राजपुरा तो जोड़े विधायक रहे हैं हरदयाल सिंह कंबोज, इस तो अलावा जोड़े पंजाब महिला कांग्रेस के प्रधान ने बीबा गुरशरण कौर रंधावा, इस तो अलावा एक जोड़े नौजवान यूथ आगू ने कांग्रेस के अमित बाबा, उन्होंने अप्लाई किया। सो कितना कि जेकर गल की जाए तो डॉक्टर गांधी जोड़े सबका मैंबर पार्लीमेंट रहे हैं आम आदमी पार्टी तो, उन्होंने भी जोड़ा है कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं, तो चर्चा चल रही है कि उन्होंने टिकट दी जा सकती है, जदों के जोड़े डॉक्टर गांधी ने वह कहते नज़र आ रहे हैं कि मैं टिकट लिए नहीं आया, मैं लोग चोणा लड़न लिए नहीं आया, मैं तो सिर्फ एक अपना जोड़ा मेरी आइडियोलॉजी है आइडियोलॉजी के चलद कांग्रेस पार्टी में आया, तो साढ़े देश में जेकर सेध दे सकती है तो कांग्रेस दे सकती है। सो उन्हों का यह भी कहना सगा कि किसी भी टिकट मिले तो मैं उन्होंने समर्थन कराँगा, पर दूजे पास जेकर आप टकसाली लीडर की गल करिए जो कांग्रेस के टकसाली ने, उन्होंने एक लिखती तौर के उपर हाईकमांड में दिता है कि जेकर पटियाला लोक सभा हलका पटियाला तो टकसाली लीडर टकसाली आगू तो बिना अलावा बाहर किसी टिकट दोगे तो कितने ना कि तुम्हें जोखम उठाना पै सकता। सो उन्होंने सीधे तौर पर जी हाईकमांड में एक धमकी ला लो या हाईकमांड में सीधे गल रखने का तरीका सगा, उन्होंने अपनी गल रखी है कि साढ़े चार जोड़े उम्मीदवार के वलों जिन्होंने अपने आप में उम्मीदवार प्रोजेक्ट किया पार्टी को, इन्हों किसी उम्मीदवार ऐलाना जाए। पर जेकर गल करिए हाईकमांड की, तो हाईकमांड की हले मीटिंग भी नहीं हुई, जी इन्हों की एक स्क्रीनिंग कमेटी है, हर पार्टी की एक स्क्रीनिंग कमेटी होंगी है जी उम्मीदवार ऐलान दी है या उम्मीदवार से चर्चा करती है, जे उम्मीदवार अपनी अर्जियां आदि ने उन्होंने उपर चर्चा करती है तो कि उम्मीदवार सब तो वधिया जिहड़ा हैगा परफॉर्मेंस कर सकता। यही नहीं, इस तो अलावा जेकर आप दर्शक जी गल करिए जेडे हर पार्टी ने एक सर्वे किया हों कि जेडे उम्मीदवार ने ऐलान किया जेडे उम्मीदवार जेडे पार्टी वालों प्रजेंट कर रहे हैं अपने आप में अपलाई किया पार्टी को, उन्होंने सब तो वधिया परफॉर्मेंस कि हो सकती है वो सर्वे भी होंगे। सो जेकर कांग्रेस की गल करिए कांग्रेस ने अपने निजी पद्धर से एक सर्वे कराया होगा, वो कि नाम पहला आया कि नहीं आया ये हूँ पार्टी तो पता लगेगा। उस तो अलावा जेकर हूँ गल करिए श्रोमणी अकाली दल की, श्रोमणी अकाली दल के जिहड़े सब तो अगे जेकर आप गल की जाए तो एन के शर्मा जिहड़े लोक सभा हलका पटियाला तो जिहड़े अपने आप नूं उम्मीदवार प्रजेंट कर रहे हैं, जो पिछले दिन ही सुखबीर सिंह बादल पटियाला जिन्हों लोक सभा सॉरी विधानसभा हलका जो सनौर के उपर जिन्हां दी पंजाब जाओ यात्रा जा रही थी तो उन्होंने एक अपने आप नूं प्रोजेक्ट किया कि वह उम्मीदवार हो सकते हैं। सो दूजी तरह गल करिए प्रोफेसर प्रेम सिंह चंदूमाजरा दे किते किते नाम आ रहा कि उन्होंने भी उम्मीदवार बनाया जा सकता, इसी तरह सुरजीत सिंह रखड़ा जिहड़े साबका मंत्री ने पटियाला पटियाला तो रहे ने सॉरी समाणा तो विधानसभा हलका तो, उन्होंने भी उम्मीदवार बनाया जा सकता। इसी तरह जिहड़े एक होर आगू जो नौजवान आगू उन्हों का नाम भी आ रहा गुरप्रीत सिंह राजू खन्ना, जेकर जो अमलोह देखते हैं अमलोह तो विधानसभा हलका के इंचार्ज भी ने। सो गल के कुल मिला के यह है कि जिहड़ियां दोनों पार्टियां ने हाल तक उम्मीदवार नहीं ऐलानिया, सो उम्मीदवार ऐलान तो बाद ही जिहड़ा उनका चोण प्रचार है वह किते ना किते शुरू होगा। गुरमुख सिंह रुपाणा चढ़दी कला टाइम टीवी पटियाला। साडे दूजे पत्रकार अमरजीत सिंह सरताज भी फील्ड दे विच ने, ते उन्हां ने भी आम आदमी पार्टी ते भारतीय जनता पार्टी दियां जो सरगर्मियां ने उस संबंध विच रिपोर्ट इकट्ठा कीती है, वख-वख लोकां नाल गलबात कीती है, उत्थों की प्रभाव मिल रहा है ये आपां जाणदे हां। जी दर्शन सिंह जी, जिदा तुसीं गल कीती है कि पटियाले दा की हालात ने, क्योंकि चोणां दा जिहड़ा विगला बज चुक्या, जिहड़े प्रचार आ उह लगातार जारी है। महाराणी परनीत कौर की गल की जाए, क्योंकि कैप्टन अमरिंदर सिंह जी धर्मपत्नी ने जाने की पटियाला जिहड़ा गढ़ है जाने की कैप्टन परिवार का गढ़ है, प्रचार की गल की जाए बीते दिन ही जिहड़ा गल की जाए तो महाराणी परनीत कौर ने कुछ समा पहला ही जिहड़ा वह कांग्रेस छड के जिहड़े बीजेपी के आए थे तो उस तो बाद पार्टी ने उन्होंने टिकट दिती है, तो पार्टी की टिकट देने तो बाद उन्होंने जो अयोध्या के दर्शन किए हैं तो उस तो बाद जो प्रचार है वो शुरू कर दिता है। हाँ, जिस तरह गल की जाए पातलों की, तो बीते दिन वो पातलों के जाके आए तो उस तो बाद फिर उन्होंने नाभे जाके आए,
फिर वह समाणे जा के आए तो दूजे पास जेकर गल की जाए चुनौतियों की चुनौतियां बड़ी जीडिया उन्होंने सामना करना पै रहा है क्योंकि जोड़े किसान ने वो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं तो जिते भी जो प्रचार करने वास्ते जाते हैं तो उन्होंने जो विरोध आ लगातार देखने को मिलता है। जिस तरह गल की जाए नाभे की तो कल जो नाभे जो प्रचार करने वास्ते गए तो उन्होंने जोड़ा विरोध का सामना करना पाया। पतलां विखे गए तो पतलां विखे भी जो विरोध का सामना करना पाया तो कितने ना कि जरा बेशक महाराणी परनीत कौर की गल की जाए तो बीजेपी ने जो उन्होंने टिकट तो जरूर देती गई है तो पर जोड़े किसान ने वो विरोध जोड़े लगातार कर रहे हैं। बेशक थोड़ा पिछोकड़ की गल की जाए परनीत कौर की तो परनीत कौर जोड़े ने महाराजा परिवार के नाल जरा संबंध रखते हैं तो कितने ना कि जरा शाही परिवार होने के नाते जो आप कह सकते हैं तो क्योंकि कैप्टन अमरिंदर सिंह जोड़े ने चोण प्रचार के लिए भी आ सकते हैं पर जो हूँ की गल की जाए तो महाराणी परनीत कौर जोड़े ने जेकर पिछले समय की गल की जाए तो महाराणी परनीत कौर जोड़े ने चार बार जोड़े ने एम पी भी रह चुके हैं जाने कि उन्होंने सियासत के बारे जी है पूरी जानकारी है भी किहड़े एरिया जी है किस तरह आधार है तो इस टाइम जो गल की जाए तो वह प्रचार के वाल जुट चुके हैं। तो दूजे पास जेकर आप गल की जाए क्योंकि महाराणी परनीत कौर पहला जो गल की जाए तो कांग्रेस के विच सन तो जोड़े सारे जोड़े कांग्रेस के वर्कर साहबान ने उन्होंने जो अपने ना लैके आने की कोशिश कर रहे हैं बीजेपी के भी शामिल भी करवा रहे हैं तो इस तरह जी तस्वीर ने वो लक्षण सिंह जी सामने आ रही हैं। तो दूजे पास जेकर आम आदमी पार्टी की गल की जाए क्योंकि आम आदमी पार्टी ने पहला ही जोड़े ने कैंडीडेट जोड़े ने उतारते सन क्योंकि कई एरिया उम्मीदवार जोड़े ने सब तो पहला आम आदमी पार्टी ने उतारे ने। जेकर पटियाले की गल की जाए तो पटियाले के जोड़े सेहत मंत्री ने डॉक्टर बलबीर सिंह तो उन्होंने जी टिकट दी गई है तो उन्होंने वालों भी जो चोन प्रचार लगातार चल रहा है तो बेशक जेकर गल की जाए तो के अरविंद केजरीवाल की तो जो ही उन्होंने गिरफ्तारी हुई है तो वह दिल्ली के गए तो उत्थे भी जो उन्होंने धरना प्रदर्शन के भी शामिल होए तो जरा हूँ की गल की जाए तो प्रचार जो कितने ना कि आप कह सकते हैं वह स्लो स्थिति के नाल चल रहा जी। सो ये तुसी रिपोर्टा देखिया इस तो पहला असं भी रिपोर्ट तैयार की सी जिस अंकड़े अनुसार दस्या कि पार्टी हुण तक किनिया किनिया वोटा मिली ने ते हुण सब तो वड्डा सवाल यही बनता है कि की परनीत कौर इस सीट को बचा सकणगे। उस तो बाद दूजा सवाल यह बनता है कि धर्मवीर गांधी जिहड़े कि कांग्रेस के शामिल हो चुके ने ते 2014 दे विच मैंबर पार्लीमेंट रह चुके ने उह किस तरह की परफॉर्मेंस दिखाते हैं। आम आदमी पार्टी जिहड़ी बहुत ही दावे कर रही है बलबीर सिंह कहो जी परफॉर्मेंस दिखाते तो अकाली दल जिहड़ा कि पिछले लंबे समय तो हाशिए दे विच चला गया सीगा पर उसने हुण जिहड़ियां सरगर्मियां शुरू कीतियां ने वो बहुत जबरदस्त ने लोगों का हंगारा भी मिल रहा अकाली दल इस गल का दावा कर रहा है। देखते हैं अकाली दल की कैसी पोजीशन रहती है तो अकाली भाजपा गठजोड़ नहीं होया है तो यह सारा कुछ देखने मिलेगा। समय समय से आप फिर भी गलबात करते रहेंगे कल असी संगरूर सीट दे जड़ा है सर्वे करांगे उसकी रिपोर्ट पेश करांगे। हुण मैनू दिओ आग्या सत श्री अकाल।